यूट्यूब क्या हाल है सब दोस्तों का। सब ठीक है दोस्तों। मैं आज आपको सैमसंग S6 की बैटरी चेंज करने का बताता हूँ। और ये देखें, इसकी बैटरी गर्म हो के इसको वो थोड़ी सी जो कहते हैं कि हवा भर गई थी इस बैटरी से, इस वजह से उसने ये देखें जहाँ पर बैटरी एरिया है वहाँ से बैक साइड डैमेज भी कर दी है। इसलिए अब मैं इसकी बैटरी चेंज करता हूँ। और इसका ये बैकग्राउंड भी मेरे पास इस कलर में तो नहीं था, कस्टमर को हमने बोला तो गोल्ड कलर में था। उसने बोला कोई टेंशन नहीं, अब गोल्ड में कर दो। अब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप इसको हीट करेंगे साइड से, इधर से गर्म हवा देंगे आप। और गर्म हवा के लिए आपको जिससे आप अपने हेयर ड्राई करते हैं इससे आप कर सकते हैं, सही है। इसको आप इसके यहाँ पे साइडों पे हवा लगाएंगे इस तरह, ठीक है। और यह बहुत ही नरम हो जाएगा और ऊपर की तरफ आ जाएगा, इसलिए मैं इसको थोड़ा वक्त करता हूँ ताकि आपको परेशानी ना हो। जी मैंने गर्म हवा दिया। ये देखें, जहाँ से बैटरी फूली हुई थी वहाँ से इसने खुद ब खुद ही ओपन कर दिया। ये देखें, अब आप इस कार्ड की मदद से इसको बड़े आराम से इस तरह से इसके चारों तरफ आराम से आप इस कार्ड को इसके अंदर से करते जाएं। ये देखें, और ध्यान रखना है अपने ये कार्ड ज़्यादा अंदर ना जाए। अगर ज़्यादा कार्ड अंदर जाएगा तो उसकी वजह से आपके अंदर जो सिस्टम है ना, ये वाला एक वायरलेस चार्जर वाला, वो भी टूट सकता है। इसलिए आपको ज़्यादा कार्ड इसके अंदर करने की ज़रूरत नहीं है। साइडों से करते जाएं आप ताकि ये अपनी ताकत छोड़ दें। इसके इधर टेप ही लगी होती है, इसलिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैंने यहाँ तक हीट दी हुई है, यहाँ तक ये ओपन हो गया। ये देख सकते हैं आप सर। इस एरिया में जहाँ पे आपका वॉल्यूम अप और डाउन है, यहाँ इस एरिया में वायरलेस चार्जर होता है। इसलिए आपको यहाँ से बहुत ही एहतियात के साथ इसको ओपन करना है। ये सारा ओपन हो गया है। बड़ी एहतियात के साथ थोड़ा सा जहाँ से ये चिपका हुआ है वहाँ से इसकी मदद से कार्ड से आप उसको रिमूव कर लें, ठीक है। ये देखें, ये खुल गया। और ये देखें, ये चार्जिंग एरिया इसका यूनिवर्सल, और इसकी बैटरी भी फुल की हुई है। अब हमको क्या करना है, इसकी बैटरी चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें इसके नेल खोलने पड़ेंगे। इसमें तकरीबन
8 से 10 नेल लगे होते हैं। आपको बड़े ध्यान के साथ इसको खोलना है और आप इसकी ये जो नई बाइक करते हैं उसके साथ ये लगी होती है डबल टेप। आप परेशान ना हो कि आपकी ये डबल टेप जो लगी हुई है ये ख़राब होगी तो आप क्या करेंगे, इसलिए आप इसको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। इसका उतार दें, क्योंकि ये उतारेंगे तो इसके नीचे आपको नेल नज़र आएंगे जो लगे हुए हैं। देखें, ये देखें नीचे नेल लगे हुए, ठीक है। अब आपको सारे नेल वाज़े नज़र आ जाएंगे। जहाँ जहाँ पे आप वो एक दफ़ा वो उखाड़ लें नेल सारे। ये सारे नेल मैंने खोल लिए हैं। देखिए कितने नेल थे, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 नेल थे, 14 नेल थे। सही है। अब इसको खोलने के लिए आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सबसे पहले आप इसकी ये निकालें सिम जैकेट बाहर, ठीक है। वो निकाल के आपको सिर्फ आराम के साथ इसको यहाँ से, ये देखें, यहाँ से प्रेस करना है नीचे की तरफ। ये देखें, ठीक। आपका मोबाइल खुद ब खुद खुल जाएगा। ये जो वायरलेस है ये थोड़ी सी इधर से चिपकी होती है बैटरी के साथ। आपको इसका कार्ड लगाएं पीछे से, ये खुल जाएगी, ठीक है। फिर आराम से आप नीचे की तरफ से इसको करें। ये देखें खुल गया। अब इसकी बैटरी हटा लें। बैटरी हटा के जो आप नई बैटरी लाए हुए हैं उस बैटरी को आप पहले साथ अटैच करके, इसको उतारने से पहले उसको अटैच करके चार्ज करके चेक करें। तो फिर आप उसको यहाँ पे लगाएं। जब भी हम कोई नया पार्ट्स लगाने लगे उसको सबसे पहले आप चेक करें, उसके बाद आपको लगाएं। ये आपके लिए सबसे अच्छी बात है। आप देखें अपनी बैटरी का मॉडल सब कुछ एक जैसा है, ठीक है। उसके बाद आप इसको फिट करें, ठीक है। ये फिट हो गई। अब मैं इसको चार्जिंग लगाऊंगा। देखा चार्ज होना शुरू हो गया ये। अब इसके बाद हम बैटरी उतार के ये बैटरी लगा के उसको दोबारा पैक कर देंगे। ये ओरिजिनल बैटरी है, ये 45% पहले ही होती है कोई भी नई बैटरी। अब आपको ये बैटरी उतार के नई बैटरी लगाने में कोई टेंशन नहीं है। ये उतारने के लिए आपको इतनी मुश्किल नहीं करनी पड़ेगी। यही कार्ड आप बैटरी के अंदर ऐसे डालें, ठीक है। और ध्यान से बड़ी तेज़ से इसको ऐसे घुमाते जाएं और ये बैटरी खुद ब खुद ही उतर जाएगी। ये लीजिए। और आप उसकी जगह नई बैटरी को फिट करें इस तरह। ये हो गया। दोबारा पैक कर दें बैटरी लगा के। अब दोबारा इसको इसी तरह दबा दें और ये अपनी जगह पे बैठ जाएगी, ठीक है। इसके लिए आपको ज़्यादा मुश्किल नहीं करनी पड़ेगी।
अब एक एक करके सारे नेल ध्यान से लगा लें, फिर उसके बाद मैं आपको बैक साइड लगाने का तरीका बताता हूँ। लीजिए अब इसकी बैकग्राउंड लगा देते हैं। नील से सब कुछ लगा दिया। इसका ऊपर से आप शुरू करें और इस तरह नीचे की तरफ आप इसको बिठा दें। ठीक, इसको बिठाने के बाद आपको गर्म हवा लगाएंगे कि उससे ज़्यादा इसकी टेप जो है ना अच्छी तरह चिपक जाएगी। बस मेरी वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। शेयर, लाइक और सब्सक्राइब भी करें।